जे जारी शे एक जो तो लोअर ट्रोपोस्फेयर है वहाँ पे वेस्ट असम के ऊपर स्थित है एक दूसरा सर्कुलेशन साउथ तमिलनाडु और कोमरीन एरिया के ऊपर है और तीसरा साइक्लोनिक सर्कुलेशन हमारा जो सेंट्रल पाकिस्तान है उसके ऊपर स्थित है नॉर्थ वेस्ट इंडिया के ऊपर जेट स्ट्रीम रफ्तार से लगातार चल रही है साथ ही तेईस नवंबर से एक साउथ ईस्ट बे ऑफ बंगाल के ऊपर लो प्रेशर एरिया बन सकता है इसका पूर्वानुमान भारत मौसम विज्ञान विभाग ने किया है इसके ऊपर लगातार हम निगाहें बनाए हुए हैं अगर हम डे वन वार्निंग की बात करें तो जैसा कि आप इस चित्र में देख पा रहे हैं उत्तर प्रदेश के लिए बहुत घने कोहरे की ओरेंज अलर्ट चेतावनी दी गई है पंजाब हरियाणा और हिमाचल प्रदेश में घने कोहरे की चेतावनियां दी गई हैं असम मेघालय में हेल स्ट्रोम और वज्रपात की चेतावनियां दी गई हैं तमिलनाडु तमिलनाडु में भारी वर्षा की आज चेतावनी दी गई है और साथ ही तमिलनाडु केरला और लक्षद्वीप में वज्रपात की भी चेतावनियां जारी की गई हैं। अगर डे टू यानी 20 नवंबर की हम बात करें तो 20 नवंबर में पंजाब हरियाणा उत्तर प्रदेश और हिमाचल प्रदेश में घने कोहरे मेघालय में वज्रपात के साथ, होने की भी है। साथ ही में भी होने की संभावना है प्रायद्वीप भारत में भी तमिलनाडु केरला और लक्षद्वीप में वज्रपात होने की संभावनाएं हैं अगर हम इक्कीस से तेईस तारीख के बीच के मौसम के पूर्वानुमान की बात करें तो जैसा कि आप अपने यहाँ स्क्रीन पे देख सकते हैं लगातार तीन दिन पंजाब हरियाणा में बहुत घना कोहरा रहने की संभावनाएं हैं हिमाचल प्रदेश में इक्कीस तारीख को लगातार तीसरे दिन घना कोहरा रहने की संभावनाएं हैं साथ ही एनएमएमटी में भी 21 और 22 तारीख को वज्रपात होने की संभावनाएं हैं जो हमारा अंडमान निकोबार है अंडमान निकोबार में 22 और 23 तारीख को भारी वर्षा होने की संभावनाएं हैं